La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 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 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ارے بچوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری احلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی رب زدنی علما رب زدنی علما رب زدنی علما اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم علمني الكتاب والحساب اللهم ذكرني منهما نسيت وعلمني منهما جهلت اللهم خذ بيدي. پھر بچو آج ہم لوگ میتھمیٹکس ففتھ کلاس لیکچر نمبر فور شروع کرنے جا رہے ہیں. تو آج کے اس لیکچر میں بیٹا ہم لوگ بات کریں گے پلیس ویلیو کے بارے میں. کس کے بارے میں؟ کل ہم نے فیس ویلیو کے بارے میں بات کی تھی. ہم نے آپ کو بتایا تھا جیسے ون ہوتا ہے، تھری ہوتا ہے، فور، ایٹ، فائیو، ان کو جب آپ دیکھتے ہیں تو آپ کے ذہن میں فوراً ایک قیمت آتی ہے، ایک قدر آتی ہے. آتی نہیں آتی؟ اب میں طلحہ سے پوچھتا ہوں، طلحہ تیرے سامنے جب یہ چیز آ رہی ہے بیٹا دیکھو ذرا ادھر، تو اس کو کیا پڑھو گے؟ سیون. اس کی کیا ویلیو ہے؟ کیا ذہن اس کو فور پڑھے گا؟ تو کیا آدھی ہے بیٹا آپ اس کو سکس پڑھیں گی؟ کیا آپ حزیمہ اس کو نائن پڑھیں گی؟ کیا آپ اس کو، چلے اس کو ٹین پڑھ لیتے ہیں، چلو آج سے اس کا نام ٹو رکھ دیتے ہیں. آپ کو پتہ ہے اس کی ایک فکسڈ ویلیو ہے اور وہ ویلیو چینج ہے نہیں ہوتی. تو بیٹا وہ ویلیو جو کسی سکے، کسی بینک نوٹ، کسی سٹیمپ، کسی میٹیریل یا کسی شکل کے فیس میں سٹور ہوتی ہے، اس کی شکل میں سٹور ہوتی ہے، اس کو بیٹا ہم کہتے ہیں فیس ویلیو. کیا کہتے ہیں؟ فیس ویلیو. اب کل میں نے آپ کے سامنے ایک بات لکھی تھی، میں نے کہا تھا اس کو کیا پڑھو گے؟ نہیں یار یہ ون اور فائیو ہے نا، ففٹین کیسے ہو گیا؟ جھگڑے میں تھے، یہ ون فائیو ہے، ون فائیو پڑھیں گے اس کو، کیا پڑھیں گے طلحہ؟ کیوں جی؟ اب دیکھو بیٹا اس کی فیس ویلیو فائیو ہے، اس کی فیس ویلیو ون ہے، تو یہ ففٹین کیسے بنے گا؟ اس کا مطلب کوئی تو بات ہے جو ہم نے ابھی تک ڈسکس نہیں کی. پلیس ویلیو. آپ میں سے گیس کا میٹر کس کس نے دیکھا ہوا ہے؟ گیس کا میٹر اب اس میں تم نے دیکھا ہوگا ایک غراری جو ہوتی ہے بہت تیزی سے گھوم رہی ہوتی ہے، سب سے پہلے والی بڑی تیزی سے گھوم رہی ہوتی ہے، ایسا ہی ہے؟ اور جیسے ہی اس کے اوپر دس ڈیجٹس پورے ہوتے ہیں آگے والی ایک آگے چلی جاتی ہیں، ایسا ہے یا نہیں ہے؟ اب بیٹا ایک بات یاد رکھنا کہ جو ہمارا میتھمیٹکس میں جو کانسٹنٹس ہیں، جو گنتی ہے، غور سے سننا. جیسے آپ انگلش پڑھتے ہیں، انگلش پڑھتے ہو نہیں پڑھتے؟ انگلش سیکھنے کے لیے آپ کو ٹوٹل کتنی آوازیں سیکھنی پڑتی ہیں؟ ایسا ہی ہے. ان آوازوں کو آپ الفابیٹس کہتے ہیں، کہتے ہیں نہیں کہتے؟
इंग्लिश में टोटल 26 अल्फाबेट्स हैं, कितने? 26. इंग्लिश में टोटल कितने अल्फाबेट्स हैं? 26 अल्फाबेट्स हैं. तो पूरी इंग्लिश आप सीख सकते हो, बोल सकते हो. पर ये बताओ, मैथमेटिक्स की जो गिनती है इसके अल्फाबेट्स कितने हैं? गिनती के सोच लो, सोच लो. मैथमेटिक्स की गिनती कितने बेसिक सिंबल्स के मिलने से बनी है? 10, 9. तो सोचो, जैसे इंग्लिश में टोटल अल्फाबेट 26 हैं, मैथमेटिक्स में कितने हैं? 0. अब गौर करना, जैसे ही मैं 10 लिखूंगा, 1 और 0 रिपीट नहीं हुए, तो पहले ही आ चुके हैं. तो असल में अल्फाबेट्स कहां से कहां तक हैं? 9 तक. आगे ये उसके वर्ड्स बनना शुरू हो गए हैं, ये नंबर्स बनना शुरू हो गए हैं. इंग्लिश के बेसिक सिंबल्स को गौर से सुनना. क्या कहते हो? अल्फाबेट्स कहते हो. क्या कहते हो? अल्फाबेट्स कहते हो. और इनको मैथमेटिक्स में कहते हैं डिजिट्स, और इनको कहते हैं फिर आगे वालों को नंबर्स. ठीक है, इन्हें उर्दू में कहते हैं हिंद से, और इन्हें इंग्लिश में कहते हैं आदात. कोई बात समझो नहीं समझो? हिंसा, हिंसा कहते हैं उंगली को. गौर से सुनो, फारसी में हिंसा किसको कहते हैं? किसको कहते हैं? आपके हाथों में कितनी उंगलियां? ना जी ना, दोनों हाथ, दोनों हाथ सामने करो, देखो गौर से, कितनी उंगलियां? दोनों हाथों में टोटल कितनी उंगलियां? 10 है ना. अब डिजिट्स गिनो कितने हैं? 10. क्यों? क्योंकि इंसान सबसे पहले जो काउंटिंग करता था किस पे करता था? अपने हाथों की उंगलियों पे करता था. अब आपके हाथों में उंगलियां 11 नहीं होती, इसलिए डिजिट्स भी 11 नहीं होते, 10 ही होते हैं. कुछ समझ आया? नहीं आया. नहीं आया. क्या समझ नहीं आया? उंगली पे गिनते और उंगली 11 नहीं. बड़े दुनिया में पहले के डिजिट्स नहीं थे. मैंने आपको बताया 0 भी नहीं था, 1 भी नहीं था, 2 भी नहीं था. तो उस वक्त काउंटिंग किस पे होती थी? हाथों पे होती. 5 हो गए. चलिए, समझ आया नहीं है? लोग चीज मांगते थे, कहते थे इतनी देर. समझ आया नहीं है? इससे काउंटिंग होती थी, ये नंबर्स नहीं थे पहले. दुनिया में जो लिखना पढ़ना शुरू किया था वो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने किया था. किन्होंने किया था? उनसे पहले लिखना पढ़ने का वजूद नहीं था. सुन रहे हो? लिखने पढ़ने का काम जो किया हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने किया, उसके बाद लोगों ने आवाज़ों को कैद करना, अल्फाबेट्स बनाना, गिनती लिखना शुरू की है. उससे पहले लोग चीज़ों को कैसे काउंट करते थे? बात को समझना. कैसे काउंट करते थे? हाथों पे, ठीकरियों पे. जैसे मैंने बताया था बकरियों की एग्जांपल मैंने दी थी, नहीं दी थी? याद है नहीं? कि बकरियों को गुठलियों से गिनते थे, खजूर की गुठलियों से, पत्थरों से. सुन रहे हो? हड्डियों से गिनते थे. क्या करते थे? जितनी बकरियां आपकी बाड़ में होती थी ना, उतनी ठिकरियां उसमें गड़े में डाल देते थे. और जब बकरियां बाहर जाती थी तो ठीक वो जो गुठलियां थी कहाँ डाल देते थे? बाह वाले गड़े में डाल देते थे. और जब अंदर चली जाती थी तो फिर अंदर वाले गड़े में डाल देते थे. कैसी लॉजिक इस्तेमाल करते थे? लेकिन वो सिस्टम काबिले भरोसा नहीं था. अगर कोई शरारती बच्चा बाहर जाके उसके अंदर गुठलियाँ डाल देता था तो अब फिर उनके लिए परेशानी बन जाती थी ना. समझ आया नहीं? और अगर निकाल देता तो कहते कि तो ज़्यादा बकरियाँ कहाँ से आ गई? समझो नहीं समझे? उस सिस्टम का ड्रॉबैक था कि वो सिस्टम रिलायबल नहीं था. तो फिर बेटा काउंटिंग शुरू हुई. मैंने आपको टाली पास का तरीका कि लाने लगा देते 1, 2, 3, 4, 5 ऐसा ही है ना. तो टाली पास के बाद ये न्यूमरल्स बने. इनको एंगल्स की बेसिस के ऊपर, जियोमेट्री की बेसिस के ऊपर बेटा डेवलप किया गया. तो याद रख लें, मैथमेटिक्स में टोटल कितने डिजिट्स हैं? 10. 0 से गिनना शुरू करो. 1. नहीं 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 नहीं, 0 भी एक डिजिट है ना. गिनती ऐसे नहीं होती. गिनती यहाँ जरूर करनी है. पहला डिजिट कौन है? 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. 9 तक कौन 11 बोला? 11 है ही नहीं. 10 को क्यों मिला रहे हो? 10 में तो 0 और 1 रिपीट हुए हैं. समझ आया नहीं यार?
अब मेरा बच्चा देखें, जब आपने चीजों को काउंट करना है ना, तो आपके पास जो डिजिट्स हैं उनके सिंबल्स कितने हैं? 10. अब जैसे ही 10 डिजिट्स पूरे हो जाएंगे, मिसाल के तौर पर मैंने आपकी क्लास में बच्चे गिनने शुरू किए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 डिजिट्स पूरे हो गए 9 तक. अब जब 10 डिजिट्स पूरे हो जाएंगे तो हम क्या करते हैं? और से सुनना, जैसे ही 10 डिजिट्स पूरे हो जाते हैं तो हम यहां पे लिखते हैं 0 और इधर क्या देते हैं? 1. अब ये क्या बता रहा है? गौर से सुनना, इसकी ये जो शुरू वाला डिजिट होता है ना, इसको हम कहते हैं यूनिट्स, ठीक है? इन्हें वंस भी कहते हैं, यूनिट्स भी कहते हैं, वंस भी कहते हैं, उर्दू में इकाई कहते हैं. और इकाई से मुराद कौन है? ये डिजिट्स. सुन रहे हो नहीं सुन रहे? इसकी मिसाल ऐसे देता हूं, अगर आपके पास इतने रुपए मौजूद हों, इतने, तो उसमें रुपए रुपए के कितने नोट होंगे? 5. 1 रुपए के कितने नोट होंगे? 5. और 10 के कितने नोट होंगे? 1. इसकी फेस वैल्यू ये बताएगी कितने नोट होंगे, और प्लेस वैल्यू बताएगी किसके, 10-10 के, 100-100 के, 1000-1000 के, 10,000 के. सुन रहे हो? तो ये जो, गौर से सुनना, ये जो 15 है ना, मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ. देखो 15, इधर देखो गौर से, 15 को मैं लिख सकता हूँ 1 × 10 + 5 × 1. क्यों? इसमें 5 रुपए रुपए कितने नोट है? 5. और 10 के कितने हैं? 1. मेरी बात समझ आई है नहीं आई? इसकी मिसाल आपको इस तरह देता हूँ, इसकी मिसाल आपको इस तरह देता हूँ, गौर से सुनना, गौर से सुनना. आप किसी दुकान पे जाते हो, किसी दुकान पे जाते हो, और वहां पे टॉफियों का जो पैकेट्स हैं, सुन रहे हो, टॉफियों के जो पैकेट्स हैं, एक पैकेट में 10 टॉफियां होती हैं, कितनी? 10. समझ आया नहीं? अब आपने किसी को, और अगर ये 10 पैकेट्स इकट्ठे हो जाएं, कितने पैकेट्स? 10. इस तरह के 10 पैकेट अगर आप इकट्ठे कर लें, इसको बेटा वो एक बंडल बना देते हैं, इसको एक बड़े पैकेट में डाल देते हैं. समझ आया नहीं? और इसको क्या कहते हैं? हंड्रेड्स. समझ आया नहीं? अब जब ये इस एक पैकेट को खोलते हैं तो आपको कितने पैकेट्स मिलते हैं? आपको जब हंड्रेड्स के पैकेट को खोलते हो तो उसके बाद आपको क्या मिलते हैं? 10-10 के पैकेट्स मिलते हैं. कितने मिलते हैं? 10. उसमें से 9 पीछे रह जाते हैं. कितने? 9 पीछे रह, एक को आप फाड़ते हैं पकड़ के, यहाँ पे कितने रह जाएंगे? 9. एक को आप फाड़ेंगे और उसमें से 2 टाफियां आपने उजैमा को दे दी, पिछले कितने कितने बचेंगी? 8. समझ आया नहीं है? अब जब जैसे ये खत्म होगी तो आप क्या करेंगे? एक पैकेट और यहां से लेंगे, उसे फाड़ेंगे और टाफियां देंगे, ऐसे करते हैं. करते करते जैसे ये खत्म हो जाते हैं, फिर आप क्या करते हैं? एक और बड़ा बंडल फाड़ते हैं, ऐसे करते हैं. उसमें से एक को खोलते हैं, एक एक टाफी करके आगे देते रहते हैं, और आस्ता आस्ता इनको खत्म करते रहते हैं. हत्ता के अगर यहाँ पे पहले आपके पास क्या थे? 8 बंडल थे, फिर कितने रह जाएंगे? 7 रह जाएंगे. या समझ आया नहीं? यार मेरी बात समझ रहे हो नहीं समझ रहे? जब आप किसी को पैसे देते हो, आप गौर से सुनना, आप लोग एक बंदा बाहर बैठा है, आप उसको सिक्के दे रहे हो, ठीक है? गौर से सुनते जाना. एक सिक्का असीम ने दिया, दूसरा जीशान ने दिया, देते देते जैसे ही 10 सिक्के होंगे, कितने सिक्के होंगे? 10. वो क्या करेगा? वो 10 सिक्के पकड़ेगा और दुकानदार को देगा, भाई ये मेरे लिए वजनी है, ये ले ले और एक नोट ले ले, ठीक है? फिर बाकी बच्चे देते गए देते गए, 10 सिक्के फिर हुए, फिर एक हुए, एक और नोट दे दे. समझ आया नहीं? अब जैसे उसके पास 10-10 के 10 नोट होंगे, वो कहता बाबा ये पकड़ ले, 100 का एक नोट दे ले. कुछ समझ आ रही है नहीं आ रही? क्लियर हुआ नहीं हुआ? तो बेटा बात गौर से सुनना, जब आपके पास यूनिट्स में, मेरी बात गौर से सुनना, जब आपके पास यूनिट में आप काउंटिंग करते हैं और 10 डिजिट्स पूरे हो जाते हैं, देखो आपने काउंट करना शुरू किया, जैसे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 पूरे हो गए.
اب یونٹ کی جگہ پہ زیرو آ جائے گا اور آگے کاؤنٹنگ شروع ہو جائے گی. سن رہے ہو نہیں سن رہے؟ آپ کہاں تک گئے؟ نائن تک پہنچے. نائن تک اب دس ڈیجٹس پورے ہو گئے. اس کے بعد آپ اس کو کہیں گے اس کی کاؤنٹنگ دوبارہ کہاں سے شروع ہو جائے گی؟ واپس آپ زیرو پہ چلے جائیں گے. لیکن یہاں پہ آپ ون لکھ دیں گے. کیوں؟ اب یہ ون کیا بتا رہا ہے؟ کہ آپ نے ایک دفعہ دس ڈیجٹس کے ذریعے سے کاؤنٹنگ کر لی ہے. آپ نے ایک دفعہ دس ڈیجٹس کے ذریعے سے کاؤنٹنگ کا ایک سیٹ بنا لیا. اب آپ دوسرا شروع کر رہے ہیں. اب گنتے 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 آپ کہاں جائیں گے؟ گیارہ. گیارہ سے پھر یہاں پہ جب انیس ہوگا, سن رہے ہو؟ انیس. جیسے ہی نو آیا آگے پھر کے ڈال دو گے زیرو اور اس کو ٹو کر دو گے. اب آپ کے پاس دس دس کے کتنے نوٹ ہو گئے؟ دو. کرتے کرتے پھر آپ کہاں پہ گئے؟ انتیس پہ. پھر آگے آپ زیرو ڈالتے اور اس کو کیا کر دیتے ہیں؟ تھری. تو یہ والی جو پلیس ہے یہ کس کو گن رہی ہے؟ ان کو گن رہی ہے. ابھی آپ نے کتنی دفعہ دس ڈیجٹ سے کاؤنٹنگ کر لی ہے؟ تین دفعہ. پھر کتنی دفعہ کر لو گے؟ چار دفعہ. پھر کیا ہوا؟ پھر چلو نائنٹی پہ پہنچ گئے. نائنٹی کے بعد پھر کیا آئے گا یہاں پہ؟ زیرو. اب کیا نائن کے بعد کوئی ڈیجٹ ہے؟ نہیں ہے. آپ اس کی جگہ پہ ڈال دو زیرو اور آگے ون بتا دیتے ہو. آپ سمجھ آیا نہیں ہے؟ پھر آگے کہتے ہیں ون ون زیرو, پھر یہ ون ٹو زیرو. ہوتا نہیں ہوتا؟ کرتے کرتے جیسے آپ ون نائنٹی نائن پہ جاتے ہو. اب جب یہ نائن ٹین میں ہوتا ہے یہاں پہ زیرو آیا, یہاں پہ پھر زیرو اور اس کو ٹو کر دیتے ہو. میری بات کو سمجھ آ رہی ہے نہیں آ رہی؟ اب مجھے ذرا غور سے بتانا, یہ جو پہلا ڈیجٹ ہوتا ہے یہ کس کو کاؤنٹ کرتا ہے؟ یہ جو آپ کا ڈیجٹ ہے یہ ونس کو کاؤنٹ کرتا ہے, ٹھیک ہے؟ اور آگے والا کس کو کاؤنٹ کرتا ہے؟ ٹینس کو نا بیٹا, ہے نا؟ اب جیسے ٹینس نائن ہوئے تھے تو آگے کیا آ گیا؟ ہنڈریڈ. تو یہ کس کو کاؤنٹ کرتا ہے؟ ہنڈریڈ کو. اور اس سے آگے والا کس کو کاؤنٹ کرے گا؟ تھاؤزینڈ کو. ٹین ہنڈریڈ, جب ٹین ہنڈریڈ ہو جائیں گے تو وہ تھاؤزینڈ ہوتا ہے نا. ٹین ہنڈریڈ کو تھاؤزینڈ کہتے ہیں نہیں کہتے؟ جب آپ کے پاس سو سو کے دس نوٹ ہوتے ہیں, تلا سو سو کے دس نوٹ ہوتے ہیں تو پیسے کتنے ہو جاتے ہیں؟ ہزار تو نہیں نا ہوتا؟ نہیں نا ہوتا. اچھا اتنا پتا ہے سب کو. حسامہ جب آپ کے پاس سو سو کے دس نوٹ ہوتے ہیں تو کتنے پیسے ہو جاتے ہیں؟ نہیں نہیں ہزار روپیہ تھوڑی ہوتا ہے. نہیں نہیں ہزار نہیں ہوتا. چلو مان لیا بھائی, مان لیا, غصہ نہیں کرنا, مان لیا. ٹھیک ہے بیٹھ جاؤ. لو بیٹا جو میں آپ کو سکھانا چاہ, اب ذرا غور سے دیکھنا. تو بیٹا میتھمیٹکس میں میرے بیٹے نے بات غور سے جو میں سمجھانا چاہ رہا ہوں اس بات کو سمجھو. اب مزے کی بات یہ ہے, غور سے سننا. جب یہ دیکھا نا آپ نے, یہ یونٹ ہے. جب آپ اس سے آگے جائیں گے تو اس کی ویلیو کتنے ٹائم بڑھ جائے گی؟ ٹین ٹائم. یہ ٹین بن جائے گا. آگے والی کی پلیس ویلیو کیسے آئے گی؟ کیسے آئی؟ آپ ٹین کو ٹین سے ملٹی پلائی کروا سکتے کتنا آ جائے گا؟ ہنڈریڈ. اس سے آگے والی کی پلیس ویلیو کیا ہوگی؟ ہنڈریڈ کو ٹین سے ملٹی پلائی کرو تھاؤزینڈ, تھاؤزینڈ کو ٹین سے ملٹی پلائی کرو ٹین تھاؤزینڈ. آپ سمجھ آیا نہیں ہے؟ غور سے سننا. تو میتھمیٹکس میں یہ میں نے چارٹ یہاں بنا کے جو ہے کاپی آپ کی کتاب سے کاپی کیا یہاں پہ. تو دیکھیں جو سب سے پہلا, اب میتھمیٹکس کا ایک اصول ہے, غور سے سننا, غور سے سننا. جب آپ کی کاؤنٹنگ, کیا کاؤنٹنگ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ گنتی, دس سے زیادہ ہو جائے, ڈیجٹ سے زیادہ, تو پھر آپ کیا بناتے ہیں؟ نمبرز بناتے ہیں. اور نمبرز بنانے کا یہ اصول ہے, ہر نمبر میں ہر ڈیجٹ کی, غور سے سننا کیا کہہ رہا ہوں, ہر نمبر میں, میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ یہ ڈیجٹس ہیں. کیا میں نے آپ کو کہا؟ یہ ڈیجٹس ہیں, زیرو سے لے کے نو تک ڈیجٹس ہیں. لیکن جب نمبر بنتا ہے, کیا بنتا ہے؟ نمبر کیا ہوتا ہے شوکت؟ نمبر کیا ہوتا ہے؟ چلو میں بتاتا ہوں, پہلے ڈیجٹ بتا دوں. ڈیجٹ بتا دوں, ڈیجٹ ڈیجٹ کیا ہوتا ہے جی؟ تلا بتائے گا ڈیجٹ کیا ہوتا ہے. اچھا چلو ڈیجٹ بتانے سے پہلے الفابیٹ بتا دیتا ہوں. کیا ہوتا ہے الفابیٹ؟ کیا کرتا کرتا کیا ہے یہ بیٹا؟ ایک سمبل ہوتا ہے. سمبل کا مطلب پتا ہے؟ علامت, شکل. یہ ایک شکل ہوتی ہے, ٹھیک ہے؟ سمبل سٹورنگ اے ساؤنڈ, اے ایک اسپیسیفک ساؤنڈ.
is called alpha. ye is hai theek hai alpha bet ye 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 kiski alphabet ise urdu mein kehte hai harfe tarji theek ab sunna gaur se symbol storing jo mehfooz karta ho theek hai a ka matlab a specific ka matlab khaas ab gaur se dekhna ye ek shakal bana raha hu main kaun si awaaz hai isme jaise aap pinjre mein tota qaid karte ho na to is symbol ke andar aapne kaun si awaaz qaid ki hui hai isme kaun si ki hui hai isme zain kaun si ki hui hai isme kaun si ki hui hai isme zishan batao kaun si ki hui hai samajh aaya nahi ye beta क्लियर हो गया इन सिंबल्स में आपने आवाज कैद की हुई है तो डिजिट क्या है ये भी एक सिंबल है लेकिन उसके अंदर आपने आवाज नहीं कैद की होती क्या कैद किया होता है क्या कैद किया होता है हाँ ये एक सिंबल होता है ए सिंबल स्टोरिंग एक अलामत शक्ल मैं मीनिंग नहीं दोबारा लिखूंगा एक अलामत जो महफूज कर रही हो ठीक है स्टोरिंग जो महफूज करती हो किसको ए वैल्यू वैल्यू का क्या मतलब है कीमत तो ये कीमतों को महफूज करते हैं स्टोरिंग ए स्टोरिंग ए स्पेसिफिक वैल्यू ठीक है खास वैल्यू इज कॉल्ड डिजिट ठीक है हम उसे डिजिट कहते हैं कॉल का मतलब कहते हैं अब नंबर वो कहलाता है या कहते हैं ठीक है डिजिट कहलाता है हिंसा कहलाता है ठीक है अब बेटा बात गौर से सुनना नंबर क्या होता है मेरा पुत्र ये लिखा हुआ मिल जाएगा पहले समझो इस चीज को नंबर क्या है अदद इसको उर्दू में कहते हैं अदद अगर नंबर कहता तो फिर आदाद लिखते हैं जमा इसकी आदाद होता है ठीक है अब सुने नंबर क्या होता है अच्छा चलो एक और बात बताता चलो अल्फाबेट देख लिया इसके बाद होता है वर्ड क्या होता है वर्ड ये क्या होता है कलेक्शन ऑफ अल्फाबेट्स कलेक्शन कलेक्शन ऑफ अ कलेक्शन ऑफ अल्फाबेट्स क्या स्टोरिंग स्पेसिफिक meaning is called word ab uski example dun a double p ab dekhe ye alphabets ka group hai na collection hai na collection ka matlab hota hai majmua group sun rahe ho to ye ek group hai kiska alphabets ka जो महफूज करता है किसको मखसूस मानी को मीनिंग कहते हैं मानी को इस कॉल वर्ड एप्पल बैलून कैट सुन रहे हो ये वर्ड्स हैं जिसमें एक या एक जिसमें दो या दो से ज्यादा अल्फाबेट्स आपस में मिलते हैं और आपको एक मानी देते हैं समझ आ गया इसी तरह बेटा नंबर क्या है नंबर क्या होता है कलेक्शन होता है किसका अल्फाबेट्स का तो नहीं होता हाँ किसका होगा कलेक्शन ऑफ डिजिट्स ये डिजिट्स का कलेक्शन होगा और क्या करेगा स्टोरिंग स्पेसिफिक क्या करेगा वैल्यू ये मखसूस वैल्यू को स्टोर करेगा इस कॉल्ड ए नंबर हम इसको नंबर कहेंगे बात समझ आ रही है नहीं आ रही तो डिजिट्स का काम भी वैल्यूज स्टोर करना है होते ये भी सिंबल्स हैं और नंबर्स का काम भी क्या होता है वैल्यूज को तो ये कलेक्शन होता है ग्रुप होता है क्या होता है ग्रुप होता है ग्रुप होता है किसका डिजिट्स का किसका जो महफूज करता है एक मखसूस कीमत को इस कॉल्ड नंबर हम उसको अदद कहते हैं इसकी एग्जाम्पल देख लो आपने एक चीज देखी है जब भी मैं कोई आपको डेफिनेशन बताता हूं तो साथ उसकी एग्जांपल देता हूं
इसकी मैंने एग्जांपल नहीं दी, अब सुन लो एग्जांपल क्या है इसकी। जीरो वन कहाँ तक, नाइन तक, कहाँ तक, वन टू से लेकर कहाँ तक, नाइन तक, ये सारे डिजिट्स हैं, ये दस डिजिट्स हैं मैथमेटिक्स में बस, ठीक है। अब नंबर्स के क्या एग्जांपल्स हैं, आप वन टू ट्वेल्व हो गया, वन नाइन टू हंड्रेड, ये आपके क्या नंबर्स हैं, ठीक है, ये नंबर्स हैं, डिजिट्स का ग्रुप है ये, ठीक है, ये ग्रुप ऑफ डिजिट्स हैं। और इसमें जो सबसे पहले आप इसका उसूल देख लो, देखिए टू की फेस वैल्यू तो आपको पता ना, लेकिन इसकी प्लेस वैल्यू क्या है, यूनिट है, और इसकी प्लेस वैल्यू क्या है, टेन है, और आगे वाले की हंड्रेड है। अब इस बात को समझिएगा बेटा कि मैथमेटिक्स में जब भी आप कोई नंबर लिखते हैं, डिजिट की तो अपनी फेस वैल्यू होती होती है ना, जब आप डिजिट्स को नंबर में लिखते हैं, बात को सुनना गौर से, जब आप डिजिट्स को किस में लिखते हैं, नंबर में लिखते हैं, तो हर डिजिट की उसकी पोजीशन की बुनियाद पे, देखें इसकी सबसे राइट वाली पोजीशन है, सबसे राइट वाली पोजीशन है, फिर इसकी उससे आगे है, फिर इसकी उससे आगे है, फिर इसकी उससे आगे है, ऐसे ही होता है ना, मैं यहाँ पे नाइन डाल देता हूँ, यहाँ पे टू डाल देता हूँ, सुन रहे नहीं सुन रहे। तो बेटा हर डिजिट की जो पोजीशन होती है, राइट से लेफ्ट, राइट से लेफ्ट जब हम जाते हैं, तो हर डिजिट को उसकी पोजीशन की बुनियाद पर भी एक वैल्यू मिलती है। मैंने कहा हर डिजिट को उसकी पोजीशन की बुनियाद पर भी एक वैल्यू मिलती है। जैसे मैंने कल का कहा था कि जब आप गेट से इंटर होते हैं तो बाहर आपको गार्ड बैठा हुआ चेयर पे मिलता है, चेयर पे बैठा हुआ उसकी एक पोजीशन वैल्यू है। जैसे आप अंदर आते हैं रिसेप्शन पे चले जाते हैं, वहां पे मैडम रिहाना भी है, दानिश भाई भी है, उनकी भी एक पोजीशन वैल्यू है। सामने आते हैं प्रिंसिपल ऑफिस में, वहां पे भी पोजीशन वैल्यू है। मेरी बात समझ आ रही है नहीं आ रही, तो ये पोजीशन को आप वैल्यू दे रहे हैं। इसी तरह मैथमेटिक्स में हर डिजिट के दो काम होंगे, एक नंबर के अंदर एक डिजिट की कितनी, एक डिजिट की कितनी वैल्यू होगी, एक वो वैल्यू जो उसके चेहरे से आपको पता चल रही हो, जैसे ये क्या है, नाइन, ऐसा ही है, तो नाइन इसकी फेस वैल्यू है और वन इसकी फेस वैल्यू है, लेकिन इसकी प्लेस वैल्यू क्या है, टेंस, इसकी प्लेस वैल्यू क्या है, यूनिट्स। अब समझ आया नहीं है, तो किसी भी नंबर में डिजिट्स की फेस वैल्यू और प्लेस वैल्यू को यूज करके आप वैल्यू को समझते हैं। मेरी बात समझ आ रही है, अगर आपने ये पता करना हो कि किसी नंबर की क्या वैल्यू है, आपने ये पता करना हो कोई नंबर कौन सी वैल्यू स्टोर कर रहा है, तो आपको क्या सब पता होना चाहिए, दो चीजें, एक डिजिट की फेस वैल्यू पता होनी चाहिए और दूसरा डिजिट की प्लेस वैल्यू पता होनी चाहिए। आज मैंने आपको क्या बताया, आज मैंने आपको पहली बात तो शुरू किया था डिजिट से, तो फिर मैंने डिजिट को डिफाइन कर दिया, अल्फाबेट को भी डिफाइन कर दिया, वर्ड को भी कर दिया, फिर डिजिट को किया और साथ ही नंबर को कर दिया और एग्जांपल्स दे दी। अब कल मैं आपको बताऊंगा कि प्लेस वैल्यू क्या चीज होती है। आज का लेक्चर अभी क्लोज करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।